this could be a multi-bagger in stock market terms. Everyone has this is a chance to grab it. बस बड़ा होने वाला है. तो जितने खरीद सकते हैं जल्दी. और बड़े पर बहुत सुंदर था. रियली इंट्रिकेट एंड इलैबोरेट. यू रियली रियली हैव अ गुड ऑल द टाइम. You're doing a fantastic job, and I've seen you over the last 7-8 years, and it's great, fantastic. And thank you for getting. Juan, it's a great evening and absolutely an honor to be here. And thank you, Rishi Rajji, for inviting me again on this night. And I'm really, really honored. And to begin with, I have to correct Rishi Ji for his misinformation. I have worked many years, yes, that's right, but I've worked many years with Alaji and Pantaki for almost like a decade with them. Then I quit and I had babies and took a sabbatical. And I'm back in action, and I'm like leading a firm for architecture and beyond. And it's doing really well. We won an award last year for the young and upcoming entrepreneur and architect of the year. So that's information I think you missed out. So I thought, let me add to everything that's been said. And now I'm going to go back about 10 years or so. I can't quite recollect the real, you know, like the real year. But I remember seeing Sanjay Ji's work at one of the events at Rishi Rajji's Aura event, and it was fantastic, and I've always loved his work since then, and I've been following him as an artist. And when Rishi Rajji said that, you know, it's a solo show only for him, I said, yes, definitely, I'll be here. So really, really liked your composition and your colors. And when I read the invite, I think that what struck me the most was when it said that when silence takes over the verbal language. And I was like, that is so true. In his work, silence is what really speaks out. You know, when you actually look at the work, it's just very calm and peaceful, and it just gives you something which not many artists can give. So I'm really proud to be here and very delighted to be here. Thank you, Rishi Rajji. With the artist, he's been connected for a while, and the book as well. It is indeed an August gathering here for two reasons. One, there are on one side there are artists who are the makers, and on the other side there are people who drive the economy. So, which is crucial to run the entire cultural economy in a larger context. So, I thank everyone for being here and allowing me this opportunity. Artist के बारे में जब कहने की बात आती है, तो मुंबई नगरी जो सपनों की नगरी है, सभी जानते हैं कि सबके सपने अलग अलग किस्म के सपने हम लेके आते हैं, पर जिनकी कहानी बनती है वैसे बहुत कम लोग हैं. और ऐसे ही कहानी को कहने लायक बनते हुए मैंने संजय जी के सामने देखा है. यहाँ पे जब वो एक स्टूडेंट के नाते जब मुंबई आए, फिर वहाँ से इसी जगह में इनफैक्ट वर्ली में ही वो रहने लगे. बहुत ही अच्छा कोइंसिडेंस है कि वर्ली में ही उनका मुंबई का जो एग्जीबिशन है और किताब का प्रेजेंटेशन हो रहा है. तो बहुत ही एक कोइंसिडेंस भी है और अच्छी बात है. जिस वजह से जो वर्ली में बहुत सारे मुझे फॉर्मेटिव ईयर्स की बात करते हैं, जो स्ट्रगलिंग ईयर्स की बात करते हैं, तो उस दौरान उन्होंने जो भी अलग अलग रेफरेंसेस जिए जिंदगी में, ऑफकोर्स सरेनिटी ग्रीस भी हम आपको किताब में ही ज़्यादा अच्छा मिलेगा सुनकर पढ़ने के लिए, बट उन्होंने बार बार एक कहानी मुझे सुनाई जो कि मन हमारा कैसा रहता है. भगवान बुद्ध की एक कहानी है जहाँ पे एक शिष्य बार पानी लाने के लिए कहता है, और मैले पानी से मैले जो झरना है तो वहाँ से पानी कैसे लाया जाए. तो आनंद से वो तो कहते हैं कि पानी लेकर आओ, पर वो पानी लाने से मना करते हैं, और बार बार वो जाते हैं और फिर भी मैले पानी से पानी लाना उनको मुमकिन नहीं होता है. सिर्फ फिर बुद्ध कहते हैं कि थोड़ी देर रुक जा, फिर आनंद को अपने आप समझ में आता है कि हमें रुकना ज़रूरी है, ठहरना ज़रूरी है. तब अपने आप जब पानी ठहर जाएगा, उसका जो मैला है, मैलापन है, वो कम हो जाएगा. सो आई थिंक दैट्स अ मेजर लर्निंग फ्रॉम अबाउट संजय.
the patience and the rigor and the rational thinking which he has pursued across his life without compromising on his value system. That's what makes his work valuable. And both in terms of culturally as well as economically, because how this journey gets recognized as a museum standard board, especially when we were at the museum, Bihar Museum, at the opening of his mid-career retrospective, Anjali Kumar Singh ji mentioned that his work, this particular work, is a museum standard collection. So to achieve that kind of status is something that is really valuable. Me being part of it, having written the book for over 2 years, so I consider the book more as a document, an archive of his practice, rather than just a readable book. So it is, the director perspective may be, it's a book which becomes kind of a go-to in terms of provenance and authenticity. So I would look at multiple ways towards the book, and I again thank you for the opportunity. मेरे पास जो कुछ भी था सब कुछ खोल कर रख दिया गया है, निखिल ने सब लिख दिया है, आप लोगों ने सब सुना भी दिया है, मेरे पास बचा क्या? शून्य। अगर आप कुछ पूछे तो मैं बताऊं, अदरवाइज तो सब कुछ दिख रहा है। आपको सवाल है तो आप बताए, अपने मेरे नाम के बारे में पूछना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, बताएं। नहीं, अभी निखिल को बता रहा था, बड़ा अच्छा एक कहानी है। कहानी क्या बोलेंगे हम, हमारा लाइफ का ये जर्नी रहा है। मैं जब बॉम्बे आया था, किसी बीटिंग स्टॉल है यहाँ पास में वर्ली में, मैं कभी यहीं रहता था, और मेरे पास वो एक दोस्त यार थे, मेरी पहचान के लोग नहीं थे, मेरे गाँव वाले लोग नहीं थे, मेरे परिवार के कोई लोग नहीं थे, पर यहाँ के जो स्टूडेंट थे, एक तो हमारी हिंदी काउंटी मराठी ये मेल नहीं खा रहा था, इसमें भी रहना पड़ रहा था। तो निखिल जो बात करना चाह रहा था, एक समय आया, एक वक्त आया जब मेरे पास कुछ भी नहीं बचा सिवाय बॉम्बे छोड़ते जाने का। तो ऐसे में वो मराठी हॉस्टल, तो वहाँ पे एक बुक हाथ लगी हुई है, वो हिंदी में थी, कोसों का लिखा हुआ, मैं बार बार में पढ़ रहा था, और वो किताब मुझे ठहरने को कहा, नहीं रुक जाओ। तो उसमें कहानी है कि बुद्ध जो है, बुद्ध का जो प्रथम शिष्य है आनंद, बुद्ध एक जगह गा रहे थे, वो बैठ गया, बोले कि आनंद पीछे नहर छूटाई है, जाकर पानी ले गया। तो भाई गुरु की आदेश है तो वो जाता है पानी लाने के लिए, जब पानी लाने जाता है तो क्या देखता है कि पानी अभी भी बैलगाड़ी उसके ऊपर से, नहर के ऊपर से बैलगाड़ी मिली है, तो पानी गंदे हो गए। पानी गंदे हो गए तो उनको लगा कि भाई ऐसे पानी गंदे ऐसे पिलाएंगे ना, तो वापिस आता है और बोलते हैं कि महाराज आप आगे चले, मैं आपको आगे पानी पिलाता हूँ। तो बुद्ध बोलते नहीं, जाओ वहीं से पानी लेकर के आओ। फिर वो जाता है, फिर उसी जगह जाता है, फिर वो पानी को जो है हाथ से उसको सफाई करता है, सफाई करता है तो गंदगी और उठाती है, फिर लगता है कि ये पानी कैसे पिलाया जाएगा, फिर वो वापिस आता है। वापिस आते फिर बुद्ध को बोलता है कि महाराज आप आगे चले, मैं आपको आगे पानी पिलाता हूँ, उधर तो पानी करती है। बुद्ध बोलते नहीं, जाओ वहीं से लेके आओ। अब उनके दिमाग जो है सोचने लगा कि मामला क्या है, जब मैं कह रहा हूँ कि गंदा है तो गंदा है, फिर भी वो मुझे वहां भेज रहे। वो सोचने लगा, 2 मिनट 5 मिनट 10 मिनट सोचने लगा, तो सोचने के क्रम में क्या देखा, जो पानी से हाथ से जो हिलाया था वो गंदगी उठाई थी, जब सोचने के क्रम में वो पानी शांत हो रहा था, मतलब साफ हो रहा था। तो इनको लगा कि 5 मिनट में जब इतना साफ हो गया तो 10 मिनट में और साफ हो जाएगा, तो थोड़ा और समय दिया, और जब शांत पूरी पानी सफाई हो गई तब वो पानी लेकर के वो उठता नाश्ता पानीता जो आता है बुद्ध के चरणों में गिर जाता है और उसको देता है। तो बुद्ध बोलता है क्या बात है इतना नाच क्यों है? बोला महाराज ने आपका आशय समझ लिया। बोला क्या समझे? बोला जो काम अपने हाथ में नहीं है उसको जबरदस्ती हाथ से और गंदा मत हो, उसको शांत हो, उसको देखो, रस्ता भाव रखो, साक्षी भाव रखो, सब कुछ साफ हो जाएगा, अपने हाथों से और गंदगी मत करो। तो ये जो बार बार जब मैं पढ़ रहा था तब मुझे लगा कि नहीं बॉम्बे आते बॉम्बे से अब गाँव नहीं जाना, अब मुझे देखना है। मैं कई साल में बीच में काम बंद कर दिया, केवल ये देखा था वो क्या रहा है, और फिर यहाँ से जर्नी शुरू हुई। तो ये बताना चाहते हैं।
उस सवाल करेंगे सर, आपसे फर्स्ट ऑफ ऑल आपका नाम जानना चाहेंगे और आप पेंटिंग के बारे में बताएं। मैं संजय कुमार रहने वाला बिहार से हूँ। पिछले 30 सालों से मैं बॉम्बे में काम कर रहा हूँ और पेंटिंग के बारे में मैं आप जो देख रहे हैं बुद्ध से रिलेटेड सारे पेंटिंग हैं और बुद्धा को जितने भी तरह से मैं जी पाया समझ पाया 20 सालों में तो सबका चित्रण मैंने किया है। अलग अलग मीडियम अलग अलग तरीके से मैंने उसको जीने की कोशिश किया है, वो आपको दिख रहा है इसमें। बुद्ध के साथ में आपने मैंने कुछ पेंटिंग में देखी है जो कि महाभारत का भी आपने कुछ सीन दिखाने की दर्शाने की कोशिश बारे में नहीं, एक्चुअली मिथक कथा जो हमारे जो बुद्ध में आप देख रहे हैं बैकग्राउंड में मिथक कथा से जुड़े हुए बहुत सारे चीज़ें हैं, उसी को रिलेट करते हुए मैंने कुछ अलग अलग समय पे कुछ अलग अलग प्रयोग भी किए हैं जिसमें वो महाभारत रामायण और बुद्ध से रिलेटेड उस चित्रों का चित्रण किया गया है उसमें। सॉरी बस यही नहीं पता चल पाया मुझे। ओके सर आपसे जानना जी, संजय जी का एक बुक बनाना मतलब बुक लिखने के लिए जो प्रयास रहा है काफ़ी करीब करीब 2 साल तक हमने डॉक्यूमेंटेशन का काम किया है उसमें। किताब को हम एक आर्काइव के स्वरूप में देख सकते हैं जहाँ पे उनका पटना मतलब कॉलेज के दिनों से लेकर जब वो वर्ली मुंबई आए जहाँ पे यहीं वर्ली में रहते थे उन दिनों से उनका स्ट्रगल क्या रहा है तब से लेके उनके आइकोनोग्राफिक जो बदलाव होते गए जो संकेत हैं चिन्ह हैं बुद्ध की प्रतिमा उनके काम में आना और आज जो एक महत्वपूर्ण ट्रांजिशन हम जिनको मानते हैं जहाँ पे शिल्प चित्र से लेके वो शिल्प की ओर पे बढ़ रहे हैं और ज़्यादातर उनके रुझाव जो है शिल्प बनाने में है। जैसे कि हम स्टैचू ऑफ पीस देख रहे हैं जो G20 में अभी पटना म्यूजियम में बिहार म्यूजियम में लगा हुआ था। सो ये जो ट्रांजिशन है इस सारे ट्रांजिशन के बारे में उसमें लिखा गया है और महत्वपूर्ण उनका जो फिलोसॉफिकल जो टेक है जहाँ पे उन्होंने बुद्ध के बारे में पढ़ा है और रजनीश ओशो के बारे में सिद्धांतों के बारे में पढ़ा है सो उससे प्रेरित होकर वो तटस्थ भूमिका से किस तरह से वो काम करते हैं इसके ऊपर पूरा डॉक्यूमेंटेशन उसमें है। इनफैक्ट अभी ये किताब का कंसेप्ट जो है राजेश कुलरवार जो स्वयं आर्टिस्ट है प्रिंट मेकर हैं तो उन्हीं के संकल्पना है और संजय जी के बहुत खास दोस्त हैं और मेरे भी सीनियर रहे हैं वो तो उनकी संकल्पना थी कि अभी आपका काम इनका काम यहाँ तक इस स्तर पर आया है कि उसको एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए सो उनका ही प्रस्ताव था कि ये डॉक्यूमेंट बननी चाहिए और मुझे भी जो उनके संजय जी के काम में जो तर्कशीलता है वो मुझे बहुत अच्छा लगा तो इसी आधार पर मुझे भी उसमें डॉक्यूमेंट करने में बहुत सारा जो अंडरस्टैंडिंग है जो लेयर्स हैं वो समझने के लिए बहुत आसानी हुई जो उनके काम अवेलेबल थे सो उसे बहुत डॉक्यूमेंटेशन करने में बहुत आसानी हुई। सर आपसे जानेंगे कि आपने जो पेंटिंग की है तो इतनी सारी जो एडिट आपने डाली तो ये कैसे माइंड में आपने सेट किया पेंटिंग में ये चीज़ होनी चाहिए। एक्चुअली बहुत शुरुआती दौर की बात है ये, एक्चुअली ये मेरा सब्जेक्ट था ही नहीं तो होते ना बॉम्बे में बहुत सारी दिक्कतें आती है जब आपके पास कुछ भी नहीं होता है ना घर है ना खाने को है ना कुछ है जब कुछ नहीं होता है तो फिर आप करोगे तो क्या करोगे तो उस वक्त जो है जब मेरे पास कुछ भी नहीं था तो एक्सरसाइज करता था कुछ फिगरेटिव काम कर लिया करता था और वो एक लंबे समय तक यूँ ही कर रहा था मैं शो के लिए नहीं कर रहा था पर ऐसे में दो पैसा वो वहाँ से मुझे मिलना शुरू हुआ तो उन दिनों मैंने बुद्ध का एक बनाया था बहुत पहले की बात है 20 साल पुरानी बात है 22 साल लगभग हो गया तो मैंने बुद्ध का बनाया तो एक बुद्ध बिक गया तो मुझे पैसे आए तो भाई पैसा किसे नहीं पसंद है जब बुरे दौर से अगर आप गुजर रहे हो तो एक बिकने के बाद फिर एक ने बोला कि मुझे और एक बुद्ध चाहिए तो मैंने एक और बुद्ध बनाया तो बुद्ध अभी आर्टिस्ट लोग अगर यहाँ पे हाथ देख रहे हैं तो मैंने बुद्ध को ट्विस्ट करने की कोशिश किया क्योंकि हमारे बुद्ध को आप देखेंगे दो कान की बाली है मैंने ट्विस्ट जब करने की कोशिश किया तो बोले नहीं नहीं वो नहीं चाहिए मुझे कान की बाली चाहिए
अब एक आर्टिस्ट तय कर ले कि कितनी बड़ी चैलेंज है कि हर बुद्ध को आप कान की बाली अगर बनाते रहेंगे तो कितनी बड़ी चैलेंज होगी। अब तो शुरुआती दौर में मैंने केवल चारकोल से मैंने काम किए थे, बाकी कुछ भी नहीं था। लेकिन जब मेरे लिए चैलेंज बढ़ गया, हर किसी को बुद्ध चाहिए, हर किसी को कान की बाली चाहिए, तो फिर उसके अंदर फिर धीरे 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 बहुत सारे एलिमेंट्स आने शुरू हुए, ऑर्नामेंट आने शुरू हुए, कलर आने शुरू हुए, फिर बैकग्राउंड में मिथक चित्र वगैरह आने शुरू हुए। ये सब मेरे लिए चैलेंज का एक बहुत बड़ा यात्रा रहा इस काम को लेकर। सर आप कुछ जोड़ना चाहेंगे? आइकोनोग्राफी तौर पे जैसे हम देखते हैं जो संकेत है, प्रतिमाएं हैं, मॉडर्निज्म का उन पे प्रभाव है, क्योंकि एकेडमिकली हम देखते हैं तो कॉलेज के दिनों में मॉडर्निज्म का प्रभाव तो सभी आर्टिस्ट पे नज़र आता है, तो वैसे ही वही चलन लेके वो आते हैं। बट एक हद तक जब जैसे लंबी गर्दन की बात होती है तो एक आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन के तौर पर हम देखते हैं कि वो लिबर्टी लेके वो काम करते हैं, और आगे चल चलते जो ब्लैक कलर उनमें जो कॉन्स्टेंट कलर है तो वो बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है उनके ओवरऑल प्रोसेस में, जहाँ पे चारकोल और ब्लैक इसी आइकोनोग्राफी से वो कंटिन्यूसली काम करते जाते हैं, और उसमें रिफाइनमेंट्स आती हैं, नैरेटिव्स बदलते हैं, तो चेहरे के प्रेजेंट करना, जो बुद्ध की प्रतिमा है, चेहरा है, उसको प्रेजेंट करने के अलग अलग भाव नज़र आते हैं, तो इससे दर्शक को उसके साथ जुड़ने के लिए एक डायरेक्ट कनेक्शन एक तरीके से बन जाता है, जो मैं मानता हूँ कि वो एवोल्यूशन देखना बहुत ज़रूरी है। सर आपसे जानना चाहेंगे कि यहाँ पे कितना दिन के लिए एग्जीबिशन लगे हुए हैं और यहाँ पे इतने सारे लोग आए तो क्या रिस्पॉन्स आपको मिल रही है? तो कलाकार को तो तालियां चाहिए, और आप लोग आए हैं, आप लोग सवाल भी कर रहे हैं, मुझे अच्छा लग रहा है, वरना तो करता भी कोई नहीं है। यहाँ इतने सारे लोग आए, कुछ बाहर से भी लोग हमारे मित्र आए हैं, कुछ इनके गेस्ट आए, तो अच्छा तो लगता है ऐसे ऐसे लोग, क्योंकि हम तो प्रदर्शन ही लगाते हैं। प्रदर्शन का मतलब ही होता है कि लोग आए, देखे, तालियां बजाए, बखरावा सीधे वाहवाही करें, तो अच्छा लगा। ये तो मुझे नहीं मालूम है, मैं तो दो दिन में मैं ही बाहर जा रहा हूँ, शायद 20 दिन का है ये, 20 दिन, सॉरी 19 नवंबर। आप पॉजिटिव तरीके से पूछ रहे हैं, आई होप। यस, इंसिडेंटली और आर्ट का ये, हम 15 साल से आर्ट बिजनेस में हैं, बट पहली बार हमने एक डेडिकेटेड गैलरी स्पेस लॉन्च किया है आज, तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन था कैसे इसको लॉन्च करना है। और जब संजय जी से बात हुई और उनकी तरफ से भी इंकरेजमेंट आया, तो हमने कहा इससे बेटर और कोई लॉन्च नहीं हो सकता है। और आर्ट 15 साल कंप्लीट कर रहा है इस साल, तो हम एक्चुअली एक बुक भी बना रहे थे, और आर्ट कंप्लीटिंग 15 ईयर्स, पर वो बुक का भी हमने रिलीज़ फिर पुश किया है, क्योंकि इतनी बढ़िया बुक संजय जी की बिहार म्यूजियम की रेट्रोस्पेक्टिव की है ऑलरेडी बनी हुई, तो वी सेड दिस शो विल ओनली फोकस ऑन हिम, द एंटायर गैलरी लॉन्च इज सेंटर्ड अराउंड हिम, ही इज़ बीन लाइक आ फैमिली फॉर द लास्ट 25 ईयर्स, he's grown up with his art from our home to our office, my father's also extremely fond of him as a son besides being an artist and as a great human, so there was no question this is the best way that you could ever launch this new vertical for us in the sense of having a dedicated gallery space. And yes, very interesting. सो बेसिकली अगर आप देखिए आर्ट मार्केट का एवोल्यूशन, तो 2001-2 से लेके 2008 तक देर वॉज अ वेरी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम बुल रन इन द आर्ट मार्केट, विच वॉज पार्टली एडेड बाय द फाइनेंशियल मार्केट्स एंड रियल एस्टेट बुल रन, द ग्लोबल बुल रन ऑफ लिक्विडिटी एट दैट टाइम। 2008 इज वेन द मार्केट पीक्ड विद द लीमन बस्ट एंड देर वॉज अ साइडवेज करेक्शन, अ करेक्शन इन द आर्ट मार्केट एंड साइडवेज फॉर लास्ट 12-15 ईयर्स। सो वो पीरियड में क्या इंटरेस्टिंग था वॉज आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत सोरली मिसिंग है इंडिया में। गैलरी इज़ वन वेरी इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर जिसमें आर्टिस्ट का काम दिखाने को मिलता है, लोगों को देखने को मिलता है, उसके अलावा आर्ट इंडस्ट्री को चलाने के लिए, ये भी एक इंडस्ट्री है, बहुत और चीज़ें चाहिए सपोर्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर। एक बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है कि आर्ट जो ले रहा है कलेक्शन
वो आर्ट से उब सकता है या उसका आर्ट का प्राइस बढ़ गया है, उसको चेंज करना है अपना कलेक्शन, तो रीसेल ऑफ आर्ट के लिए एक फ्रेमवर्क होना चाहिए, सेकेंडरी मार्केट जिसको बोलते हैं आर्ट में। तो 2001-02 में इंडिया में ऑक्शन हाउसेज चालू हुए, तो उस ग्रोथ में उसमें हेल्प हुई कि इंफ्रास्ट्रक्चर फेज़ वन हमारे हिसाब से इंडिया का वो था जब सेकेंडरी मार्केट चालू हुई। अब फेज़ टू आ रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर का, जिसमें हम भी काफ़ी भागदार हैं, जो कलेक्टर्स को मैनेज करने के लिए कलेक्शंस, व्हाट वी आर सेइंग आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन, ऐसा हमने एक वर्टिकली स्टार्ट किया है, जिसमें हम कलेक्टर्स को अपनी पूरी कलेक्शन को डॉक्यूमेंट करने के लिए, वैल्यू करने के लिए, रिस्टोर करने के लिए, कंजर्व करने के लिए, हाउ डू यू प्लान टू ट्रांसफर दैट आर्ट वेल्थ टू द नेक्स्ट जनरेशन, लीगल एंड टैक्स स्ट्रक्चर, आर यू बाइंग ओरिजिनल आर्ट, फेक आर्ट, हाउ आर यू मैनेजिंग द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज अराउंड इट। वी हैड मिस्टर आनंद देसाई कम टू इनॉग्रेट डीएसके लीगल, वी हेल्प देम लॉन्च एन आर्ट लॉ प्रैक्टिस फ्यू ईयर्स बैक। तो सारा हम इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं जो कलेक्टर की उसकी आर्ट वेल्थ, जो उसकी धरोहर को मैनेज करने के लिए, एंड आई थिंक दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट चेंज। तो हमने अपना इसके लिए भी अपने स्पेस को ब्रेक किया है, अब ये स्पेस डिस्प्ले के लिए होगी, और थर्ड फ्लोर पे हमारी जो स्पेस है वो ऑफिस कम रेस्टोरेशन लैब कम ऑल अदर सर्विसेज फॉर द आर्ट मार्केट प्रोवाइड करने के लिए। ओके सर, जानना चाहेंगे